हेलो दोस्तों, मैं पलाज्योति शर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे इस चैनल में। और आज हम इस 10 साल पुराने सोनी वायो लैपटॉप को रिपेयर, रिस्टोर एंड अपग्रेड करने वाले हैं। ये लैपटॉप मुझे मेरे एक दोस्त ने दिया है क्योंकि उसको इस लैपटॉप में कुछ प्रॉब्लम्स आ रहा था। लाइक इसका कीबोर्ड काम नहीं कर रहा था और इसमें विंडोज़ लोड नहीं हो रहा था और ये लैपटॉप बहुत ही वर्स्ट कंडीशन में भी था। इस लैपटॉप को पूरा रिस्टोर एंड रिपेयर करने के लिए मुझे 3 दिन लग गया क्योंकि इसके कुछ पार्ट्स वर्क नहीं कर रहे थे और सभी प्रॉब्लम्स को फिगर आउट करने के लिए भी थोड़ा टाइम लगता है। लैपटॉप के केस में बहुत सारे स्क्रैचेस है, लेकिन कस्टमर के लो बजट के चलते हमने इसमें कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं किया है। तो चलिए अब फुल टीयर डाउन करते हैं इस लैपटॉप का। लैपटॉप में कस्टमर ने पहले से 6 GB रैम और 240 GB का SSD लगाया हुआ है, लेकिन ये लैपटॉप 16 GB के रैम तक को सपोर्ट करता है। तो अगर कस्टमर चाहे तो फ्यूचर में इसके रैम को और भी ज़्यादा अपग्रेड कर सकता है। लैपटॉप को खोलते टाइम हमने ये नोटिस किया कि पुराने रिपेयर के चलते लैपटॉप के कई सारे स्क्रूज मिसिंग थे और इसके बैटरी भी पूरा डेड हो चुका था। लेकिन कस्टमर ने बैटरी चेंज करने से मना कर दिया था, सो मैंने इसके बैटरी के साथ कोई एक्सपेरिमेंट नहीं किया। लैपटॉप के केस को खोलने के टाइम एक चीज़ का पर्टिकुलरली ध्यान रखिए कि इसके जो पार्ट्स होते हैं बहुत ही कमज़ोर होते हैं और ये जल्दी टूटने का चांस रहता है। सो इसको बड़े ही प्यार से खोलना पड़ता है और एक एक स्क्रू का ध्यान दीजिए खोलने से पहले कि कहीं स्क्रू अटैच तो नहीं है। अगर अटैच हो तो आपका केस डैमेज हो सकता है और ये परचेज में बहुत ही ज़्यादा आपको एक्सपेंसिव पड़ सकता है।
सो फाइनली 2 दिन के बाद हमारा लैपटॉप स्टार्ट हो गया है। इसके सभी कंपोनेंट्स लग चुके हैं और लैपटॉप अभी पूरा रेडी है। लेकिन जैसे ही मैंने इस लैपटॉप को ऑन किया, इसमें बायोस ही आ रहा था, मतलब बायोस के बाद ये लैपटॉप आगे बढ़ ही नहीं रहा था, विंडोज स्टार्टअप हो ही नहीं रहा था।
जैसे कि मेरे दोस्त का कहना था कि इसमें विंडोज़ का प्रॉब्लम था, तो मैंने इसमें फिर से विंडोज़ रीइंस्टॉल किया और उसके बाद ये रहा इसका एंड रिज़ल्ट। लैपटॉप अभी देखने में कुछ ऐसा लग रहा है, सब रिस्टोरेशन होने के बाद, और अभी ये स्मूथली चल भी रहा है। और हम इसका बेंचमार्क टेस्ट भी करेंगे बाद में, इसमें गेम्स वगैरह इंस्टॉल करेंगे। लेकिन आज के लिए वीडियो बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।